वेलकम टू चौधरी मोबाइल जोन पाकपतन। सैमसंग का फ़ोन आया J400F। इसका एक फ़ॉल्ट आया है आज, पानी में गिरने की वजह से आया था। अभी आपको चेक करवाता हूँ चार्ज पे लगा के। इसे थोड़ा सा साफ़ कर लें, इन्हें डस्ट काफ़ी पड़ गई। ये देखो, ये चार्ज लगाया, ये टेम्परेचर का SMS आ रहा है, मतलब ये चार्जिंग नहीं कर रहा, बस ऐसे ही इसका टेम्परेचर का मैसेज शो हो रहा है। आज इसका हल करेंगे इंशाल्लाह बिल्कुल। इधर से हमने ये इस जगह से इस साइड वाली एक रजिस्टर्स रिमूव कर देनी है। एक मैंने रिमूव कर दी। अभी फिर इसको चार्ज लगा के चेक करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अभी चार्जिंग देखो, अभी स्टार्ट हो रहा है लेकिन टेम्परेचर लो, SMS आ गया। अभी 2 आ रहे थे पहले, एक ख़त्म हो गया, एक रह गया। इसको भी ख़त्म करते हैं। अभी ये दूसरी साइड वाली कॉर्नर वाली, ये और साथ वाली दोनों रिमूव कर लें। चाहे ये रिमूव कर लिया, ये तो 3 डिस्टेंस लगी होती हैं, तीनों रिमूव कर लें। क्योंकि जब मोबाइल ऑन हो तभी कुछ देर में ये टेम्परेचर का मैसेज दे के रीस्टार्ट होता है या बंद हो जाता था। चार्जिंग भी नहीं कर रहा था, तो ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा फॉल्ट था वो हल हो गया कुछ ही सेकंड में। ये फॉल्ट अब दोबारा नहीं आएगा। देखो इधर से हमने इसका कंपोनेंट जो थे वो रिमूव कर दिए। वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना।